हे गाइस, आज हम नंदी हिल्स पे आ चुके हैं। देख सकते हैं कितने शरारती मंकीज बहुत सारे दिख रहे हैं। और ये मुझे तो बहुत ही डर लग रहा है कहीं मेरा मोबाइल तो उठा कर ना फेंक दें। देख सकते हैं रास्ते के ऊपर भी घूम रहे हैं, बहुत सारे मंकीज यहाँ पर हैं। और यहाँ का नंदी हिल्स का सबसे फेमस जो होता है, यहाँ पर सबसे पहले सनराइज़ होता है और बहुत ही करीब से आपको लगेगा कि आपके पास ही सनराइज़ हो रहा है। देख सकते हैं हम बहुत ऊपर की फीट पे हैं, नीचे कितना घाई है देख सकते हैं।